हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ कि आईडीएम का प्रो वर्ज़न कैसे पीसी में इंस्टॉल करना है विंडोज़ 10 में और वो कहाँ से डाउनलोड करना है। सारे लिंक्स मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। चलो अभी देखते हैं किस तरह से ये इंस्टॉल करना है। ये फ़ोल्डर आपको RAR फाइल में मिलेगा, वहाँ पे बस कुछ नहीं है, एक्सट्रैक्ट करना है। उसके बाद आईडीएम को सेटअप फाइल को रन करना है। ओके, देन पैच में IDM 6 एक्सेस अपडेट पे लॉन्च करो। पैच दिस फाइल, फर्स्ट नेम अपनी मर्जी का डाल सकते हो, सेकंड नेम ओके। तो दोस्तों ये ध्यान रखना है, जिस टाइम पे पैच आप करना स्टार्ट करोगे आईडीएम को एग्जैक्ट एग्जिट कर देना है। अगर एग्जिट नहीं होगा तो आपका पैच डन नहीं होगा। एग्जिट करने के बाद हम ट्राई करते हैं दोबारा से, और ये देखिए पैचिंग डन हो गया। बस दोस्तों इतना ही था। फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट कीजिए, मैं उसका रिप्लाई करूँगा ज़रूर। और डाउनलोड करने के लिए किसी वेबसाइट पे घूमने की ज़रूरत नहीं है, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, बस लिंक पे ओके करना है। आगे आपको फ़ाइल मिलेगी, डाउनलोड करना है एंड इंस्टॉल इट। सो दोस्तों आज इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ और नए सॉफ्टवेयर का इंस्टॉलेशन गाइड के साथ। थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए। अगर पसंद आए तो लाइक करना और शेयर करना, और नए सॉफ्टवेयर्स की लेटेस्ट वीडियोज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों, बाय।